मेरी जान खतरे से, मैंने बचा लो। ओह फिर पिकड़ो लो मैंने, अच्छा मैं भी बचना। पंजाब के जलंधर शहर तो दुखदाई खबर सामने आई है, जिथे 24 साल के एक नौजवान की कोरोना वायरस कारण मौत हो गई है। गढ़ा रोड से स्थित पीम्स हस्पताल दे विच दाखल एक 24 साल के नौजवान जिसके कोरोना पॉजिटिव होने की पुष्टि हुई सी, जिस तो बाद उसकी मौत हो गई। मृतक नौजवान की पहचान नवा शहर के रहने वाले गुरसेवक सिंह के रूप में हुई है। नौजवान की मौत तो बाद उसकी माँ कमलजीत कौर ने हस्पताल प्रबंधकों से लापरवाही के दोष लगाए ने। नवा शहर की रहने वाली कमलजीत कौर ने कहा कि उसके पुत्र की कुछ दिन पहला तबीयत खराब हुई सी। नवा शहर के डॉक्टर ने जवाब दे दिता सी, जिस तो बाद वह जलंधर के पिम्स हस्पताल दे विच अपने पुत्र नूं लै आए। इत्थे डॉक्टर ने उन्हां नूं कहा सी कि उन्हां दे पुत्र नूं नमोनिया हो गया अते कोरोना पॉजिटिव भी है। कमलजीत कौर दे दोष ने कि उन्हां नूं तीजी मंजिल दे विच कमरा दिता गया, लेकिन सही ढंग दे नाल उन्हां दे पुत्र दा इलाज नहीं किया गया। अज उन्हां दे पुत्र दी हस्पताल दे विच मौत हो गई है। उन्हां दा दोष है कि हस्पताल दी लापरवाही दे चलदे उन्हां दे जवान पुत दी मौत हुई है, ते हस्पताल दे स्टाफ दा व्यवहार उन्हां प्रति ठीक नहीं है। पंजाब मंग दा जवाब 12वां वी आर गोइंग टू गिव फ्रॉम क्लास 1 टू PhD All women will be get, all girls will be getting free education. ki kudiyan nu mili pehli ton PhD tak muft sikhya. Punjab mang da jawab. Kitthe de rehne wale tusi? Main Kolkata. Tada kon kada patient? Mere masi ji da lagda hai. Te positive hai report unna di? Report pehla negative aayi si ji. Baad vich inna ko dassya nahi ve kehnde positive hai. ਅਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਹੁਣ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ, ਸੁਧਾਰ ਹੈ ਕੋਈ ਹਾਲਾਤ 'ਚ? ਸਵੇਰੇ ਮੈਨੂੰ 6:25 'ਤੇ ਫੋਨ ਆਇਆ ਜੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਡਾ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹਦੀ ਵੀ ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਹ ਪਰਚੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਕੱਲ੍ਹ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ 8 ਵਜੇ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛਿਆ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਕਹਿੰਦੇ 6 ਵਜੇ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਬਲਕਿ ਮੈਂ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ 8 ਵਜੇ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਉਹ 6 ਵਜੇ ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗ ਜਾਊਗਾ? ਜਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਵਾ, ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ, ਬਸ ਐਵੇਂ ਕਹੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਲੱਗ ਗਿਆ ਜੀ, ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਹੈ ਜੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ? ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕੋਈ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ। ਤੁਹਾਡੀ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਹੁੰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ? ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿਰਫ ਫੋਨ 'ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਕਾਲ ਹੋਈ ਸੀ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਮਿਲਣ ਦਿੱਤਾ, ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇਖਣ ਦਿੱਤਾ ਕੁਛ। ਅਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ 7 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਅਸੀਂ ਪਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੌਂਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਰੋਜ਼। ਕਿੰਨੀ ਉਮਰ ਸੀ ਉਹਦੀ, ਕੀ ਨਾਂ ਸੀ? ਕੀ ਨਾਂ ਸੀ? ਗੁਰਸੇਵਕ। ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਗੁਰਸੇਵ ਸਿੰਘ ਐਡਮਿਟ ਸੀ ਜੀ ਇੱਥੇ 11 ਤਰੀਕ ਰਾਤ ਤੋਂ। ਅੱਛਾ ਜੀ। ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਨਮੂਨੀਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਛਾਤੀ 'ਚ ਥੋੜ੍ਹੀ ਪੇਨ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀਗੀ, ਨਮੂਨੀਆ ਆ, ਬਸ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਰਾਤੀ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸੀਗੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ 2 ਦਿਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਵਿਡ ਵਾਰਡ 'ਚ ਵਾਰਡ ਦਿੱਤਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਇਹਨੂੰ ਕਰੋਨਾ ਆ, ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਉਹ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਪਾਣੀ ਮੰਗਦਾ ਮੰਗਦਾ ਆਪਣਾ ਦਮ ਤੋੜ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਆਂਟੀ ਕਦੋਂ ਦਾ ਦਾਖਲ ਕਰਵਾਇਆ ਪਿਆ ਸੀਗਾ? 11 ਤਰੀਕ ਰਾਤ। ਤੇ ਕਿੰਨੀ ਏਜ ਸੀਗੀ ਬੇਟੀ? 24 ਸਾਲ। ਕਿੱਥੇ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ? ਨਵਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਪਿੰਡ ਬਕੋਰਾ। ਤੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ? ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਅਸੀਂ ਟ੍ਰੀਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨੇੜੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, 2 ਦਿਨ ਤੋਂ ਪਿਆਸਾ ਬੈਠਾ ਹਾਂ, ਅੰਦਰ ਡਾਕਟਰ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀਗੇ। ਛੋਟਾ ਸਟਾਫ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉੱਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 4ਵੀਂ ਮੰਜ਼ਿਲ 'ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਸੀਗਾ, ਛੋਟੀਆਂ ਨਰਸਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਾ, ਡਾਕਟਰ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀਗੇ 3 ਦਿਨ ਤੋਂ ਉੱਥੇ। ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਜਾਸਤੀ ਹੋਈ ਆ, ਉਹਦੀ ਜਾਨ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅਣਗਹਿਲੀ ਨਾਲ ਗਈ ਹੈ। ਕੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਤੁਸੀਂ? ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਤੋਂ, ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਦਲਾ ਲਿਆ ਜਾਵੇ, ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪਾਸ ਮੈਂ ਕਿੱਥੋਂ ਲਾਉਂਗੀ, ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਿਨਾਂ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਦੇ ਮਾਰਿਆ। ਉੱਥੇ ਪਿੰਮਸ ਹਸਪੀਟਲ ਦੇ ਨੋਡਲ ਆਫੀਸਰ ਕੁਲਬੀਰ ਸ਼ਰਮਾ ਨੇ ਆਪਣੇ ਤੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਸਾਰੇ ਦੋਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਨਕਾਰਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਆਪਣੀ ਗਲਤੀ ਮੰਨਦੇ ਹੋਏ ਵੀ ਵਿਖਾਈ ਦਿੱਤੇ। ਓਕੇ, ਐਟ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਇਸ ਵੇਲੇ 23 ਕੋਵਿਡ ਪੋਜ਼ ਵਾਰਡ ਮੇ ਹੈ ਔਰ 3 ਸਸਪੈਕਟ ਵਾਰਡ ਮੇ, ਟੋਟਲ 26 ਕੋਵਿਡ ਕੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਹੈ ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ, ਔਰ ਉਨਮੇ ਸੇ 7-8 ਕਾਫੀ ਸੀਰੀਅਸ ਹੈ ਜੋ ਮਸ਼ੀਨੋਂ ਪੇ ਹੈ, ਬਾਈਪੈਸ ਹੋ ਰਹੇ ਹੈ। ਹਾਂ, ਇੱਕ ਸੁਬਹ ਡੈਥ ਹੋਈ ਆਜ। मुझे किस तरह की नेग्लिजेंस कुछ आप बताए तो अच्छा रहेगा।
नहीं, ये सरासर गलत आरोप हैं। और परसों उनके मदर यहाँ आए भी थे, यही कहते कि हमने ऑक्सीजन नहीं चल रही मेरे बेटे को, अंदर से बोल रहा है। मैंने उसी वक्त उनको वीडियो कॉल करा के दिखाया भी था कि ये देखो आपका बेटा, ये देखो ऑक्सीजन चल रही, मैंने परसों उनको दिखाया भी था। फिर भी इसके बावजूद लोग गलत एलिगेशन लगाते हैं तो मैं क्या कह सकता हूँ। मेरे ख्याल तो ऐसा नहीं है, वहाँ अंदर फोन है, सबसे बात कराते हैं। और अगर हम आप सिर्फ एक पेशेंट के बारे में जानना चाहेंगे कि सब कुछ किसके बारे में जानना चाहेंगे, ओके, डायग्नोसिस तो कोविड है, कोविड निमोनिया है। हाई फ्लो पे नहीं, तब आते ही बाईपैप पे आ गया था, 13 तारीख को आया था, 13 दोपहर को आया है, और निमोनिया था उसको बाइलेटरल। आते जिस वक्त आया था उसकी सेचुरेशन 48% थी, नॉर्मल एयर पे नॉर्मल होनी चाहिए 95 के ऊपर। हाँ पॉजिटिव, पॉजिटिव 12 तारीख को उसको पॉजिटिव टेस्ट आया, 12 तारीख को पॉजिटिव। एडमिशन 13 की, क्या बोलूं, ऐसा होता है ना जब निमोनिया होता है ब्रेन में ऑक्सीजन कम हो जाती है। वैसे भी आपने सुना होगा कि कोविड ऐसी बीमारी है, लोग डरते हैं, और दूसरा ब्रेन ब्रेन में हाइपोक्सिया हो रहा हो तो कई कुछ बंदा गलत बोलता है, सही बोलता है कुछ। हाँ हाँ हाइपोक्सिया होता है, मतलब ब्रेन हाइपोक्सिया, वही हम लोग उनकी लड़के की हम रोज सुबह और शाम ऑक्सीजन के साथ वीडियो लेते हैं, ठीक है ना, वो वीडियो दिखा देते हैं। ये वही है, ये कुर्सी पे की है, ये कल शाम की वीडियो है, वीडियो। हाँ ये लड़का है, आप ठीक हो, वो बोल रहा है मैं ठीक हूँ, ठीक है। ये 94 उसकी ऑक्सीजन आ रही है सैचुरेशन, ठीक है, ये उस हाँ विद HFNC, हाँ हाई फ्लो नेजल कैनुला, ठीक है ना। ये उस दिन दोपहर को हमने इसको बिठाया खाना खिलाने के लिए, इसकी फिजियोथेरेपी करवाई है, ठीक है। ये 30 लीटर पे चल रहा है 100% FiO2, 30 लीटर पर मिनट इसको ऑक्सीजन जा रही है 100% FiO2 पे, 93 इसकी सैचुरेशन आ रही है, ठीक है। ये पिछले दिन की वीडियो है जब वो बाईपैप पे था, जब इसकी मदर को मैंने सेंड किया, ये बाईपैप पे है, आराम से रिलैक्स कर रहा है, 100% FiO2 पे है, अभी वो भी दिखाएंगे आपको। ये वेंटिलेटर है, इस पर 100% FiO2 है, ठीक है, और इसकी ये सैचुरेशन ऊपर आ रही है 93, ठीक है। और ये परसों सुबह का वीडियो है जब ये थोड़ा सा डिस्ट्रेस में था, ठीक है, ये डिस्ट्रेस था, खींच खींच के सांस ले रहा है, ठीक है। FiO2 100 है, ऑक्सीजन की कोई कमी नहीं है इस हॉस्पिटल में, ठीक है, सेचुरेशन 98 है, बट पेशेंट डिस्ट्रेस में। अगर ये कोविड का जो निमोनिया लेवल 3 होता है, इसमें लंग्स के अंदर स्वेलिंग होती है, तो स्वेलिंग के कारण कई बार साइटोकाइन स्टॉर्म होता है, मतलब बहुत ज़्यादा स्वेलिंग बढ़ जाती है, पेशेंट सांस खींचने की कोशिश करता है, उसको नहीं आता, ठीक है, और ऊपर सैचुरेशन ड्रॉप हो जाती है। वही टाइम जो होता है हमारे लिए क्रिटिकल होता है, जिस टाइम वो कार्डिक अरेस्ट में जा सकता है, जो कि आज सुबह हुआ है। यूजली इसको हर मॉर्निंग एक साइटोकाइन स्टॉर्म का अटैक होता था, हर मॉर्निंग इसको दोबारा से स्टीरॉइड डालने पड़ते थे, इसको उल्टा करना पड़ता था, ऑक्सीजन देनी पड़ती थी, साइटोकाइन स्टॉर्म कहते हैं ये। जब से आया हमारे पास तब से इसको इंटरमिटेंट आ जाता है, वैसे ये स्टेबल रहता था, इंटरमिटेंट इसको आ जाता है। अच्छा आप पहले हम इस पेशेंट की डिस्कशन कर लें, फिर आगे की बात करें। तो मैं हाँ, अब दूसरी चीज क्या है कि ये 23 साल का लड़का है, ठीक है, जो कि कोविड वार्ड के अंदर है, आइसोलेटेड है, हम लोग उसको जितना मर्जी प्यार दें वो स्टिल घबराया हुआ है,
और हर बच्चा अपनी मम्मी पे जो लगाते हैं कि मम्मी मैं डर गया हूँ, घबराया हूँ, मेरे को यहाँ कोई देख नहीं रहा है, ठीक है। तो ये कुछ रीज़न है जिसके कारण हम भी फेस करते हैं कि पेशेंट के पास फ़ोन होता है, क्योंकि वो आइसोलेटेड होता है, अदरवाइज आईसीयू में फ़ोन नहीं होते, ठीक है ना। वो आइसोलेटेड होता है, हमें लगता है मिल तो पाएंगे नहीं, चलो कम से कम फ़ोन पे बात कर ले, बट फ़ोन पे पेशेंट या तो डिलीरियम में होता है या कुछ होता है, तो वो कुछ ऐसे मैसेज करता है, उसको हम फेस करते हैं ऊपर। वो मैं फिर मैं फ़ोन आता है, डॉक्टर साहब उन्होंने पानी नहीं दिता, डॉक्टर साहब उन्होंने उन्होंने रोटी नहीं दी, डॉक्टर साहब ने सवेरे का कुछ खाधा नहीं। वो चीज़ें वहाँ पे बच्चे को टाइम का तो पता नहीं लगता कितना हुआ है, तो इस चीज़ों से ये चीज़ें हम फेस करते हैं, बिकॉज हम उनका कम्युनिकेशन के लिए हमें उनको फ़ोन देना पड़ता है। बट लेवल 3 क्रिटिकल केसेस जो हैं, और ख़ासकर वेव 2 में यंग पेशेंट्स जो हैं बहुत ज़्यादा अफेक्टेड हैं, तो ये हमारे ऊपर मिजरी है, बहुत मुश्किल, हम भी उतना ही दुख होता है कोई अपना मरीज 10 दिन से जिसके ऊपर मेहनत कर रहे हैं वो एक्सपायर हो जाए। अच्छा डॉक्टर साहब, एक जो अभी ऊपर एडमिट है वो जो मेडिकल स्टाफ बैठे हैं, जो मरीज है, उनको आप क्या मैसेज देना चाहते हैं, उनको आप क्या बोलना चाहते हैं? सर, जो कि जो तो पेशेंट मेरे से बात होती है, जो पेशेंट के बेटर होने के चांसेस अच्छे हैं, उनको तो टेंशन फ्री रहना चाहिए, क्योंकि लकीली वो ऐसी जगह पे हैं जहाँ पे एक नंबर ऑफ डॉक्टर्स हैं, नंबर ऑफ ऑक्सीजन की कोई कमी नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर की कोई कमी नहीं है, वो आपको डाटा के साथ देंगे। हमने जो सेकंड वेव शुरू हुई है, ओवरऑल बताइए, ओवरऑल कोई 12 डेथ हुई हैं अभी तक, 100 160 कितने, 124 में से 12 डेथ हुई हैं अभी तक। सब लेवल 3 की बता रहा हूँ, 120 के आसपास एडमिशन हुई लेवल 3 की और 12 डेथ हुई है, ये 13वीं होगी, 13 किस तरह से हर रोज डॉक्टरों के खिलाफ, अस्पतालों के खिलाफ कैसे झूठे आरोप लगाए जाते हैं लोगों के द्वारा, और ये दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। आप मेरे साथ सहमत है, बढ़ता जा रहा है, कम नहीं हो रहा है ना। और इसकी वजह, जो अगर आप मुझसे पूछें, इसकी वजह यह है कि किसी भी एक झूठे आरोपी के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया गया है। मेरे हिसाब से ना केवल दुखद बात है, ना केवल ये कानून की व्यवस्था के लिहाज से बड़ा ही सैड बात है, इससे हम डॉक्टरों के मोराल के ऊपर बहुत बुरा असर पड़ता है। वैसे एक मिनट, मैं अपनी बात पूरी कर लूँ, उसके बाद आप कुछ कह लेना, मेरे को कहने दो जो मैं कहना चाहता हूँ, उसके बाद आपने जो कहना कही, आपका मीडिया है, आपका सब कुछ आपका है, जो आपको दिल में आए पब्लिश कीजिए। हाँ, ठीक, बात खत्म करने दो ना मेरे को। तो इससे हमारे डॉक्टरों के मोराल समझते हैं ना, मनोबल के ऊपर बहुत बुरा असर पड़ता है। और मैं आप सबसे, जनता से भी, आपसे भी अनुरोध करूँगा कि ऐसे राई का पहाड़ मत बनाएं और ऐसे लोगों को मत उकसाएं ऐसी चीजें झूठा इल्जाम लगाने के लिए। इससे क्या होगा, जैसे फॉर एग्जांपल मैं छोटी सी उदाहरण देता हूँ, मैं रिटायर्ड बंदा हूँ, मुझे काम करने की जरूरत नहीं है, मेरी काफी पेंशन आ जाती है, आराम से घर बैठ सकता हूँ, फिर भी आप देखो ये फाइल मैं घर लेके जाता हूँ ताकि हर कोविड पेशेंट को सुबह शाम घर से राउंड करता हूँ। आप देखो कोई डेट नहीं, देखो रात के 8:45 पे किया, देखो रात को दिन रात 24 घंटे में से 18 घंटे काम करता हूँ मैं, कम से कम, और सिर्फ कोविड पेशेंट के लिए, दूसरे काम मैंने दूसरों पे छोड़ दिए, मेरे पास हैं काफी डॉक्टर, सिर्फ कोविड के लिए मैं कम से कम 18 घंटे काम करता हूँ। ऐसे अगर झूठे इल्जाम लगते रहे, हमसे सवाल करते रहे, तो सबसे पहली कैजुअलिटी मैं हूँगा, मैं काम करना छोड़ दूंगा, जलंधर में एक डॉक्टर कम हो जाएगा जो कोविड की देखभाल करने वाला। इसलिए मेरी आपको रिक्वेस्ट है कि या तो आप मुझे दीजिए इसके डिटेल, अगर आपके पास रिटर्न में आए हैं किसी कंप्लेंट के, तो हम कुछ एक्शन शुरू करें। ऐसे झूठे इल्जाम चलते रहे तो ना हमारे लिए ठीक है, डॉक्टरों के लिए, ना मरीजों के लिए ठीक है, ना समाज के लिए ठीक है, इससे हालात खराब ही होंगे। और अब बोलिए आपका। हाँ, और एक दूसरी चीज सर बताएं, पिछले वाला जो केस हुआ था 2 दिन पहले वाला, उसमें डॉक्टर या हॉस्पिटल की इन्वेस्टिगेशन क्या है? क्योंकि आप कह रहे हैं ना कि राय का पहाड़ मत बनाए, मेरे को एक चीज ये भी सर बताएं कि जितने कंप्लेंट्स हैं कि
सब जगह होती है। ये अभी क्या हो रहा है, ये अभी क्या हो रहा है सर? ये इन्वेस्टिगेशन आप कर रहे हैं, आप कर रहे हो, मुझे तो लगता है आप कर रहे हैं, मैं तो नहीं कर रहा, आप कर रहे हैं। क्वेश्चन कर रहे हैं ना, आपका क्वेश्चन है ना इस चीज के बारे में, तो वन सेकंड रुको, वन सेकंड बात तो हम कर रहे हैं, इसके लिए आपका क्वेश्चन काम कैसे होगा? हां इन्वेस्टिगेशन सर, हम उस चीज की बात कर रहे हैं जिस दिन 3 दिन पहले 7 नंबर की पुलिस है उन्होंने किया सर, कह रहे हैं कि हमारा मोरल डाउन हो, पेशेंट का अटेंडेंट अब उसको प्रॉब्लम है वो महान है। आपको आपको अभी भी इसी हालात में जो आप गुरसेवक के केस लो, आपको लगता है कि उस उनके जो फीलिंग है वो सही है, सत्य है? जो वो सर वीडियो बता रहा हूँ उस बिहाफ पे आपसे कंसेंट ले रहे थे ना, आपने उस चीज को जस्टिफाई किया अपनी तरफ से कि नहीं जस्टिफाई नहीं किया, आप बताइए क्या उनके इल्जाम ठीक है, क्या उनका कहना की ऑक्सीजन नहीं दी ठीक है, आप बताइए ठीक है क्या उनका कहना की ऑक्सीजन नहीं दी ठीक है क्या, आप बताइए? अरे सर इसीलिए तो आपसे पूछ रहे हैं ना सर, उन्होंने बता दिया है कि हमने आपको एविडेंस दिया दे रहे हैं, हमने आपको एविडेंस दिया कि पूरा जो कुछ कर, हो सकता है हम कर रहे हैं, ये हाँ चल रहा है ऑक्सीजन उस पे चल रहा है, तो उसकी ऑक्सीजन तो चल रही है ना, कुछ आवाज आई नहीं, आप बता दीजिए क्या कह रहा है, आप बता दीजिए मैं विश्वास कर लूंगा, ऐसी बात नहीं है। हाँ तो ठीक है, बंदा डरता है, अकेला है, ब्रेन को उसको ऑक्सीजन कम मिल रही है, उसकी सोच ठीक नहीं है, इसको इसको मैं माफ कर दूंगा, इसके ऊपर मेरे को कोई गिला नहीं है, पेशेंट के खिलाफ मुझे कोई गिला नहीं है, पेशेंट है बेचारा, उसके दिमाग को सही ऑक्सीजन नहीं मिल रही है, उसकी सोच ठीक नहीं चल रही, उस वक्त 23 साल का बच्चा है, डरा हुआ है, वो तो डरा हुआ है, वो तो हो गया ही, पेशेंट के खिलाफ मैं कभी कुछ नहीं कहूंगा, कोविड वार्ड में डर पेशेंट तो पेशेंट नहीं कर रहा है वो, लेकिन पेशेंट के अटेंडेंट जो सोच सोच के बिना मतलब के अपने उकसावा करते हैं, पता नहीं उनका मकसद क्या, बच्चा ऊपर है वो ऐसी बातें कर रहा है तो पेरेंट्स को लगता है हम भी गलत तो नहीं है, ठीक है, किसी की भी यहाँ गलती नहीं है, एक डिजीज है बच्चा 23 साल का, ठीक है, भगवान की चोट लगी है, ठीक है, हम लोग उसको ट्रीट करने की कोशिश कर रहे हैं, वो अपनी मदर को कह रहा है क्योंकि वो मदर उससे मिल नहीं पा रही है, उनको नहीं पता कि कितना वो क्या सच बोल रहा है झूठ बोल रहा है, उनको भी नहीं पता, ठीक है ना, तो ये कुछ गैप्स हैं जो इस कोविड की वजह से हम सब सह रहे हैं, कुछ कर नहीं सकते, हम उनको अंदर भेजेंगे, वो आगे जाके और किसी को इन्फेक्ट करेंगे, अंदर जाने नहीं दे सकते किसी को, उनको बाहर ला नहीं सकते, वीडियो कॉल ही करा सकते, वो हम कराते हैं वीडियो कॉल, अगर आप में से कोई मीडिया वाला चाहता है कि हम उसके आसपास के जो पेशेंट, मेरी तो आपसे हाथ जोड़ के दरखास्त है कि इसको मतलब ज्यादा बढ़ावा मत दें, ऐसे नहीं मैं बता दूं, उसके सामने वाला जो पेशेंट है तो नहीं तो देख लो, मैं तो दिखा रहा हूँ 18 घंटे रोज काम करता हूँ, आज मैं काम करना बंद कर सकता हूँ, कोई नहीं कह सकता मुझे आप काम करो ना, मुझे जरूरत है काम करने की, सिर्फ एक ही मैं और मेरी बीवी, आप इमेजिन कर सकते हैं सो रहा हूँ तो घंटी बजती है तो मेरी बीवी भी डिस्टर्ब होती है, वो भी कहते हैं कोई नहीं यार भला कर रहे हो लगे रहो कोई बात नहीं, आपको पैसे की जरूरत नहीं है, आपको किसी चीज की जरूरत नहीं है, लगे रहो आप भला ही कर रहे हो, हम तो ये कहते हैं ये नहीं, तो आप मेरी जगह आप काम करते रहो, आप बोलो आप ठीक काम नहीं कर रहे तो क्या करोगे, एक डॉक्टर का पेशेंट जल्दी कितने ऐसे कितने झूठे इल्जाम के बाद होना चाहिए, चलिए आप बता दीजिए कितने, एक के बाद नहीं दो के बाद नहीं कितने, आपने पूछा है आप आए हैं, आप आए हैं तो मैंने बोला आपको तो एंटरटेन करेंगे, आप हमारे मेहमान, आप आए कुछ पूछने का, नहीं मैं तो अपने अपने कह रहे हैं कि मीडिया इसको एग्जैजरेट आपकी मर्जी है, आपकी मर्जी है, आप इसका कोई मतलब निकालो आपकी मर्जी है, कहने तो जो कहना था आपने सबको कह रहा सब सब आप मीडिया नहीं था मेरा मतलब सब ऑक्सीजन और कितने सब कर रहे थे उसके लिए काम करना बंद कर दूंगा, मैंने तो आपने की बात कह दिया, आप उसने जो आपने जो मतलब निकालना निकाल, जो सामने वाला पेशेंट है जो उसके अगल बगल के पेशेंट है, अगर आपको एक और प्रूफ चाहिए तो मैं आपकी उनसे बात करवा देता हूँ, उनको भी पता है इसके लिए कितनी मैंने आउट ऑफ द वे फिजियोथेरेपिस्ट बुला के, फिजियोथेरेपिस्ट को कोविड में ला के इसकी चेस्ट की फिजियोथेरेपी, इसके नाक से बलगम निकाल जो कर रहा है कर, इसको ठीक करना है,
23 साल का हमारे लिए बहुत चैलेंज था ये। वही लॉस से तरीके से बता पाएंगे जो आपने बताया, हम किसी अदरवाइज करेंगे, हम किसी अटेंडेंट को किसी दूसरे की तरफ। बट मैं छोटी सी और कहना चाहूंगा कि मैं आपको बताता हूं, ये एक मिस इवेंट हुआ जो परसों हुआ है ना, ठीक है, इसमें एक मिस हैपनिंग होगी। लेवल 3 का पेशेंट है, बहुत ज्यादा ऑक्सीजन चाहिए होती है, दे वांटेड कि उसको हम किसी और हॉस्पिटल में लेना लेके जाना चाहते हैं। सेम प्रॉब्लम उनकी आ रही थी, वो फोन पे बोल रही थी मैनू क्यों लाया हो, मैनू क्यों लाया हो। बच्चे फिर घबरा गए, कहते चलो मम्मी तुम कितने होर लै जाने हैं, ठीक है ना। फोन को लेके गए, जितनी उसको ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट थी उतनी वो पूरा ट्रांजिट में एम्बुलेंस तक प्रॉब्लम क्रिएट हो गई, शी एक्सपायर्ड वाइल ट्रांसफरिंग टू एम्बुलेंस, ठीक है। ये हम सबके लिए एक दोबारा सोचने वाली बात थी कि ट्रांजिट के टाइम हमने और नए रेगुलेशंस बनाए कि ये रूल्स हैं, जंबो सिलेंडर के साथ जाएगा पेशेंट लेवल 3 का, वो हमने एक और प्रोटोकॉल बनाया ताकि आने वाले फ्यूचर में ऐसी प्रॉब्लम ना आए। बट उससे क्या है, 4 पेशेंट और को शक आ गया कि हमारे साथ सही हो रहा है कि नहीं, ठीक है। उसके कारण अब हर कोई हम पे शक की नज़र से देखता है कि हमारा पेशेंट ऊपर ठीक है कि नहीं, ऊपर ठीक है कि नहीं, वो हमारा प्रेशर ट्रिपल हो गया। अब यू आर द गाइड हु कैन टेक अस आउट ऑफ इट, ठीक है ना। तुमको ये चीज समझानी है, मेरे कहने का योर पेशेंट ये मतलब आर वो नहीं सकता हैंड्स, ये मतलब दे आर गेटिंग एम्पल ऑफ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की इस हॉस्पिटल में कमी नहीं है। यहाँ सिलेंडर, एक सिलेंडर बदलते बदलते पेशेंट एक्सपायर हो जाता है प्राइवेट हॉस्पिटल में, जहाँ सिलेंडर बदलते हैं, ठीक है ना। लेवल 3 का पेशेंट टचवुड, यहाँ पे एम्पल ऑक्सीजन है, यहाँ प्लांट के थ्रू ऑक्सीजन आ रही है, कभी भी ऑक्सीजन डिप भी नहीं होती, ठीक है। 4.5 का हम प्रेशर दे रहे हैं ऑक्सीजन का, मतलब वो जो 60 लीटर दे रहा है वो 60 लीटर 100% ऑक्सीजन दे रहा है। तो जो भी है यहाँ पे ऑक्सीजन की कोई कमी नहीं है, और पेशेंट की जो हम यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर है, यहाँ पे जो दवाइयाँ मुहिमा हो सकती है, हमने फ्री रेमडेसिविर बांट दिए हैं पेशेंट को, गवर्नमेंट की तरफ से आए थे हम, ठीक है ना। तो पेशेंट मॉनिटरली भी यहाँ पे खुश होना चाहिए, बट ये है कि एक शक सारा कुछ स्पॉइल कर देता है। हमारे 100 पेशेंट ऐसे भी होंगे जो दवाएं लेके जाते हैं, हम उसकी वीडियो नहीं बनाते, पॉजिटिविटी को कोई अंडरलाइन नहीं करता, नेगेटिविटीज अंडरलाइन हो जाती हैं। तो जो पेशेंट खुश है, मेरे पास मैसेज है सर यू हैव डन लॉट ये वो, अभी भी अगर मैं हर 500-600 मैसेजेस है, हर पेशेंट को मेरा प्राइवेट नंबर है, ठीक है ना। तो वही आर टेकिंग कॉल्स इन नाइट डे, पेशेंट को देखना सब कुछ कर रहे हैं। देखो इतनी ऑक्सीजन है आज हमारे पास 7500। तो प्लीज आप पेशेंट्स को समझाओ कि यू आर गुड हैंड्स, ट्रस्ट योर डॉक्टर, ट्रस्ट द हॉस्पिटल, वो ठीक होकर जाएंगे। लिक्विड ऑक्सीजन है, ठीक है, हमारा हम प्रॉमिस करते हैं कि इससे बेटर रिजल्ट देंगे, ठीक है। डाउनलोड करो पंजाब दी आवाज अजीत न्यूज़ ऐप, हुण तुहाडा अपना अजीत हर सोशल मीडिया प्लेटफार्म दे उत्ते उपलब्ध है। फेसबुक दे उत्ते हुणे लाइक ते फॉलो करो अजीत दा ऑफिशियल पेज डेली अजीत, ते हां नाल ही दोस्तां नूं पेज लाइक करन दे लई इनवाइट करना ना भुलना। इन्ना ही नहीं, हिंदी दे विच खबरां वास्ते लाइक ते फॉलो करो साडा फेसबुक पेज अजीत समाचार हिंदी। यूट्यूब दे उत्ते वीडियो खबरां देखण दे लई हुणे सबसक्राइब करो अजीत दा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल अजीत वैब टीवी। तुहाडा अपना अजीत हुण ट्विटर ते इंस्टाग्राम दे उत्ते भी उपलब्ध है। ट्विटर दे उत्ते खबरां दे लई फॉलो करो डेली अजीत, ते इंस्टाग्राम दे उत्ते खबरां दे नाल नाल वीडियो देखण दे लई फॉलो करो ब्लू टिक वाला साडा ऑफिशियल चैनल डेली अजीत। इन्ना ही नहीं, अजीत दे वीडियो हुण तुसीं एप्पल टीवी दे उत्ते भी वेख सकदे हो, ते नाल ही अजीत अखबार दा डिजिटल एडिशन पढ़न दे लई डाउनलोड करो अजीत ई पेपर ऐप। तुहाडा अपना भरोसेयोग चैनल, तुहाडी अपनी आवाज, पंजाब दी आवाज अजीत।